but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand. जी अस्सलाम वालेकुम। आज जनाब मैं कबूतरों वाली दुकान ते आया जर्मनी च कुछ प्रोडक्ट देख रहे हैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਿਖਾਣੇ ਆ। ਇਹ ਮਲਟੀਵਿਟਾਮਿਨ 1 ਲੀਟਰ ਦਾ 15 ਯੂਰੋ ਦਾ 10 ml 1 ਲੀਟਰ ਚ ਪਾਣਾ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ 10 ਲੀਟਰ ਜਾਂ 15 ਲੀਟਰ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਰੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਲਦੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। गार्लिक ऑयल बहुत महंगा है जनाब, 24 यूरो का, बहुत ज़्यादा महंगा है। 200 ml ये तो साढ़े पाकिस्तानी भरावां कोई पाकिस्तान च बहुत है, तो 31 यूरो का है। ये भी प्रवास के अंदर इस्तेमाल होता है। ये है ओरिगानो पाउडर। ओरिगानो एक पौधा है पुदीने की तरह, और ये यूरोप में तो बहुत ज़्यादा होता है, पाकिस्तान में ये नहीं मिलता, तो इसकी प्रोडक्ट भी पाकिस्तान में शायद बहुत कम है। मेरा ये फेवरेट पाउडर है, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। आंतों की बीमारियों के लिए, हाजमे, पोटे बंद होना, और ख़ास तौर पे ई कोलाई की बीमारी से ये बचाता है, और कॉक्सी की बीमारी से भी ज़बरदस्त चीज़ है। एहतियाती तौर पे हेल्थ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे तो इसके ऊपर लिखा होता है हफ्ते में 2 बार, तो हम अपने कबूतरों को महीने में 2 बार या 3 बार ये पाउडर में भी आता है, लिक्विड में भी आता है, दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दाने के ऊपर डाल के या पानी में शामिल करके। पाउडर जो है ये दाने के ऊपर हम इस्तेमाल करते हैं, जो लिक्विड है वो पानी के अंदर। वैसे लिक्विड भी इस्तेमाल कर सकते हैं दाने के ऊपर। ये दोनों ऑप्शन है जी। अब ये आगे एंटी कैल्प, ये है जहरबाद के लिए, कैंकर के लिए, जो ये तकरीबन उसी तरह वही काम करती है जो हमारे पास फ्लैजल काम करती है, जो 5 रुपए का पत्ता मिलता है, और ये है 19 यूरो की, मतलब पाकिस्तानी 3000 रुपए की। आप ये ले लें या फ्लैजल गोली ले लें, दोनों का रिजल्ट बिल्कुल सेम है, क्योंकि दोनों एक ही फार्मूले हैं। एक और चीज दिखा रहा हूँ, ये भी प्रोबायोटिक है। जैसे मैंने पहले दिखाई थी ओरिगानो, वो भी प्रोबायोटिक थी, और ये भी एक जबरदस्त चीज है जो यहाँ पर काफी फेमस है, और इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा। ये वो चीजें जो पाकिस्तान में नहीं मिल सकती, ये फार्मूले, ये साल्ट पाकिस्तान में नहीं है, बाकी तो चीजें वहाँ पाकिस्तान में मिल जाती हैं। इसका नाम है सॉफ्ट एसिड IV, और ये इसी नाम से मिलती है। इसका फार्मूला कोई नहीं है, ये नेचुरल चीज है, इसी नाम से ही ये मिलती है। दूसरी कंपनियों में भी आती है, मगर उसे भी सॉफ्ट एसिड ही कहा जाता है। ये 150 ml की है, तकरीबन 15 यूरो की, और 1 ml 2 लीटर में डालनी, ये ठीक है, बेस्ट है। ये वो चीज है जो हमें कॉक्सी से बचाती है, और इकोलाई और सनमोनीला से। जबरदस्त चीज है। कॉक्सी से, प्रोबायोटिक के अंदर बहुत कम चीजें हैं जो कॉक्सी से बचाती हैं, मगर ये एक चीज है जो वाकई कॉक्सी से बचाती है, क्योंकि एंटीबायोटिक हम कॉक्सी से बचाव के लिए ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये नेचुरल चीजें जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका भी इस्तेमाल महीने में 2 बार बहुत है, मगर इसके ऊपर भी जैसे लिखा हुआ है कि हफ्ते में 1 बार 2 बार, मगर हम ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते अपने कबूतरों में, वरना वो वजन छोड़ देते हैं। ये महीने में 2 बार जबरदस्त। और अगर कॉक्सी की बीमारी भी आ जाए तब भी उसमें हम इस्तेमाल कर सकते हैं एंटीबायोटिक के साथ। अगर एक टाइम एंटीबायोटिक दे रहे हैं तो दूसरे टाइम हम ये इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले मैंने ओरिगानो का जो पाउडर दिखाया था, ये उसके लिक्विड में भी आ रहा है, ये भी जबरदस्त है। एक चीज ये है ओमेगा 3, ये मछली का ऑयल जिसे कहते हैं ना, मछली का तेल, मछली के तेल के कैप्सूल भी पाकिस्तान में मिलते हैं। ये वही चीज है, जबरदस्त चीज है, 25 यूरो में। और ये लेस्टिन के साथ है, हम इसे लेस्टिन कहते हैं। ये सोयाबीन के अंदर होता है, ये याददाश्त बढ़ाने के लिए होता है। और ये जो ओमेगा 3 है, ये गर्म होता है, और ये हम सिर्फ ज्यादातर सर्दियों में इस्तेमाल कर सकते हैं, गर्मियों में नहीं। और ये भी इसी तरह 5 ml 1 किलो दाने के ऊपर। हाँ, ये भी ठीक है, 5 ml। अच्छा, अब ये कहा गया इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। इसे इलेक्ट्रोलाइट जिसे हम कहते हैं ना पाकिस्तान से ORS, तो ORS ही ये होता है, उसी का फार्मूला होता है। और ये है 10 यूरो का, ठीक है, सस्ता ही है, 1 किलो 600 ग्राम का। मगर इसमें इस कंपनी का ये जो इलेक्ट्रोलाइट है, ये मैंने इस्तेमाल किया है पहले, रिजल्ट तो ठीक है, मगर इसमें मसला ये है कि हम जो पाकिस्तान के अंदर हीट होती है उसमें ये ख़राब हो जाता है। इसको खोलने के बाद महीने 1.5 के अंदर ये जम जाता है, तो ये हमें इतना फ़ायदा नहीं देता। इस वजह से ये ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाता है, क्योंकि ये हमारे पास गर्मी बहुत होती है, ये इतनी गर्मी बर्दाश्त नहीं करते। 20 से 25 टेम्परेचर के अंदर ये रह सकता है, और हम तो खुडे दे अंदर ये रखा होता है पाउडर, तो उन्हें खराब ही होना है।
अच्छा जी, एक कहा गया है ये प्रोडक्ट है विटामिन ई 70 और 40 सेंट, मतलब विटामिन ई मतलब जिसको ईवीएन कैप्सूल मिलते कहते हैं। ईवीएन कैप्सूल भी विटामिन ई के हैं, बिल्कुल सेम क्वालिटी के, ये दोनों वो और ये दोनों एक ही क्वालिटी के। वो इस्तेमाल कर लो या ये इस्तेमाल करो। जो पाकिस्तानी भाई हैं इसकी जगह वो ईवीएन इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़बरदस्त है। अच्छा, एक फार्मूला ये ADE, ये भी तकरीबन इसी कीमत में ही है, 7-8 यूरो में। ये भी कबूतरों के लिए जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये विटामिन ही है। ये वही विटामिन है जैसे पाकिस्तान में ये जो एडेक इस्तेमाल करते हैं पोल्ट्री के पाउडर, ये सेम वही फार्मूला, बिल्कुल सेम वही है। तो जो विटामिन के फार्मूले यहाँ है वही फार्मूले पाकिस्तान में भी मिलते हैं, बस तलाश करने की जरूरत है। अच्छा, ये दूसरी चीज़ है बाडे जाल से हम कहते हैं। ये नमक सा होता है, 10 लीटर पानी के अंदर 1 चमचा डालते हैं। इससे कबूतर वगैरह नहाते हैं, जुएं वगैरह मर जाती है और अंदर के जो बैक्टीरिया जरासीम है वो भी खत्म हो जाते हैं। मगर मैं सच कहूँ तो इसको बिल्कुल पसंद नहीं करता। मेरे पास था ये पहले, यहाँ इस्तेमाल किया मैंने। जब भी इस्तेमाल किया कबूतर कमज़ोर हो गए, अगले दिन से ही कमज़ोर होना शुरू हो जाए। फिर भी हल्की मिकदार में किया तब भी कमज़ोर हो जाए, बहुत हल्की में किया तब भी कमज़ोर हो जाए भाई। उसके बाद फिर मैंने इसे इस्तेमाल ही नहीं किया कभी। ये है ग्रिट, ये आम ग्रिट है। इसमें सिर्फ पत्थर होते हैं, सिर्फ पत्थर, ईंट के पत्थर, उसके अलावा इसमें और कोई चीज शामिल नहीं। अच्छा, एक ग्रिट ये भी इसी तरह जो नॉर्मल पत्थर होते हैं ईंटों के, उसको क्रश किया हुआ है। और दूसरा इसके अंदर एक्स्ट्रा कैल्शियम डाला हुआ है, मतलब कि इन्होंने जो सिपियां, हम जिससे सिपियां कहते हैं पाकिस्तान में, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में डाला हुआ है। ये एक ग्रिट है, ठीक है। जैसे मैंने पहले ग्रिट दिखाई थी, ये ग्रिट थी, ये सादी ग्रिट है सिर्फ पत्थरों वाली, इसके अंदर और कुछ भी नहीं है। ये जो ग्रिट है इसके अंदर एक्स्ट्रा पत्थर भी हैं और उसके अलावा इन्होंने एक्स्ट्रा कैल्शियम डाले हुए हैं, मतलब कि सीपियों की सूरत में। और ये भी हम ब्रीडरों को यहाँ इस्तेमाल करते हैं और रेसरों में ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अगर इसका इस्तेमाल, जैसे कि इसके ऊपर तो लिखा होता है कि हफ्ते में एक बार, वैसे इस पर ज़रूरी नहीं होता, मिकदार वो सब ने अपने हिसाब से सेट करनी होती है कि किन दिनों में डालने हैं उन्होंने और किन कबूतरों को डालना है। तो ये अगर कैल्शियम, हमारे ये जो पाकिस्तान में भाई जो हैं आजकल ग्रिड के पीछे पड़े हैं और कैल्शियम डाल रहे हैं, उसके अंदर 10-10 मसाले डाल रहे हैं। और फिर इसके साथ जो मसले आते हैं कि कैल्शियम अगर कबूतरियों के जिस्म में ज्यादा हो जाए तो फिर वो अंडे देना बंद कर देती हैं। फिर भाई कहते हैं साढ़े कबूतर जड़े अंडे नहीं दे रहे, वो बिल्कुल नहीं देते। जब कैल्शियम ज्यादा हो जाए अंडे नहीं देते, और जब कम हो जाए तब भी नहीं देती। दोनों वजह इनको बराबर रखना पड़ता है। अगर कैल्शियम ज्यादा हो जाए तो उनके छिलके जो कबूतरियों के सख्त हो जाते हैं, बच्चे बन जाते हैं, मगर वो बच्चों से बाहर नहीं आते। 10 जोड़े लगाए, उनमें से 2 बच्चे बाहर निकलते हैं, बाकी सारे बच्चे अंदर ही मर जाते हैं। वो कैल्शियम की कमी की वजह से ऐसा नहीं होता, कैल्शियम की ज्यादती की वजह से होता है। यहाँ 2 पॉइंट आते हैं। इस सूरत में अगर आपने मजीद कैल्शियम देना शुरू की तो जो 2 बच्चे निकल रहे हैं वो भी नहीं निकलेंगे। अच्छा, ये एक ग्रिट है, ये मल्टी ग्रिट है। इसमें कैल्शियम भी है, मिनरल भी है और सबसे जबरदस्त चीज ओरिगानो भी है, ठीक है। 3 in 1 है ये। ओरिगानो के इन्होंने पत्ते डाले हुए हैं और पाउडर डाला हुआ है, और जो ईंटें हैं वो डाली हुई हैं, और इसके अंदर इन्होंने ये एक दाल डाली हुई है। अच्छा, इसके बारे में एक छोटी सी मैं बात बताऊं कि ये हम जोड़े लगाने से पहले देते हैं। जब जोड़े तोड़े होते हैं और लगाने होते हैं उनसे 1 महीना पहले ये कुछ दिन तक देते हैं, उसके बाद इसे बंद कर देते हैं। जब इनके बच्चे निकल जाते हैं जोड़ों के, उस टाइम हम इसे इस्तेमाल नहीं करते। जब थोड़े बच्चे बड़े हो जाएं उसके दरमियान फिर हल्का फुल्का सिर्फ टच प्रोग्राम, आप ये कह लो कि इतनी सी सिर्फ डाल देते हैं। एक और चीज मैं आपको दिखाता हूँ, ये है कैल्शियम का लिक्विड, ठीक है। कैल्शियम का लिक्विड, इसका फार्मूला है विटामिन ए, विटामिन D3। ये वही फार्मूला है, ये खास तौर पे भाई सैयद सनीम भाई के लिए, वो एक दिन मुझसे पूछ रहे थे। यही फार्मूला जो ओमेगा 3 मछली के तेल का फार्मूला है, वही फार्मूला इसके अंदर है कैल्शियम के नाम से, ठीक है। इन दोनों में फर्क, जैसे मैंने ये ओमेगा 3 कहा था कि ये सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं, गर्मियों में इसका इस्तेमाल नहीं होता। तो सैयद भाई ने कहा था जी जनाब गर्मियों में फिर हम क्या इस्तेमाल करें। गर्मियों में आप इसको कैल्शियम सीरम, मतलब फार्मूला विटामिन ए और D3, ये हर मेडिकल स्टोर में मिलता है, पाकिस्तान में आराम से मिलता है। यही फार्मूला से कहें कि विटामिन ए D3 का फार्मूला दे दें। यही मछली के तेल के कैप्सूल वाला फार्मूला, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे तो ये सदाबार कर सकते हैं, अगर आप इसको गर्मियों में ये इस्तेमाल कर लें और सर्दियों में ओमेगा 3 मतलब कि मछली के तेल के कैप्सूल इस्तेमाल कर लें। अब जरूरी नहीं कि मैं इसी चीज की बात कर रहा हूँ ओमेगा 3 की, कि जर्मनी से लेकर ही हमने इस्तेमाल करना है। पाकिस्तान में जो मछली के तेल के कैप्सूल मिलते हैं समझ लो कि वो यही चीज है, ठीक है, दोनों सेम हो गए। तो आप वो सर्दियों में इस्तेमाल कर सकते हैं, और गर्मियों में आप यही फार्मूला विटामिन ए, विटामिन D3 मेडिकल स्टोर से 60 रुपए की मिल जाती है। अब नाम मैं दवाइयों के नहीं बता सकता, फार्मूले बता रहा हूँ। फार्मूलों से आपको सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ वहां जाके मेडिकल स्टोर पे कैल्शियम सिरप कह लें,
ठीक है, कैल्शियम सिरप आप ये भी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते, 10 दिन के बाद एक बार बहुत है। मगर ये जानना ज़रूरी होता है कि आप इसके साथ दूसरी कौन से विटामिन इस्तेमाल कर रहे हो, क्योंकि पाकिस्तान में हमारे भाइयों का सबसे ज़्यादा मसला ये कि हमारे जो बीमारी या कबूतर ख़राब होते हैं उसकी बड़ी वजह ये कि हम खुद करते हैं। वो कबूतर मौसम ख़राब नहीं करता, वो हमारे जो टोटके नुस्खे या ऐसी जो चीज़ें माजूने या देसी चीज़ें जो हमारी ग्रिटें बनाई होती हैं हमने 50 चीज़ें डाल के, वो चीज़ें हमारे कबूतरों को ख़राब करती हैं। शुरू में वो चुस्त करती हैं, जब वो चुस्त होते हैं तो हम बड़े खुश होते हैं, तो जब वो सुस्त होते हैं तब हम परेशान होते हैं। जब सुस्त होते हैं तब हम समझते नहीं है कि ये क्यों है, उसके ऊपर फिर हम नुस्खा लगाते हैं, उसकी वजह से हमारे जो सारा सेटअप है तबाह हो जाता है। इसीलिए मुझसे जब दोस्त पूछते हैं कि जुबैर भाई आप बताओ हम कौन से विटामिन डालें या कौन सी चीज़ डालें, तो मैं उनसे पहले सवाल ये होता है कि आप पहले क्या डाल रहे हो मुझे वो बताओ। अगर वो नहीं बता सकते तो फिर मैं आपको ये भी नहीं बता सकता कि आप क्या इस्तेमाल करें, क्योंकि मैं नहीं जानता कि आप क्या डाल रहे हैं ऑलरेडी। तो इसलिए जानना ज़रूरी होता है कि आप क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं और किस किस मिकदार में कर रहे हैं। हर एक चीज़ की जो मिकदार है वो ज़रूरी है और हमें हल्का रख के अपने कबूतरों पे करना है। ये तकरीबन जो रेसर हैं उनके लिए मेरे पास रेसर भी थे, रेसर में इतना मसला नहीं होता, मगर जब हमारे देसी कबूतर जो हैं उनमें अगर किसी चीज़ की ज्यादती हो तो फौरन वजन छोड़ देंगे। और बाज़ जगह ऐसा होता है कि विटामिन के ज़्यादा इस्तेमाल से उनका खून गाढ़ा हो जाता है और हमारे कबूतर मरना शुरू हो जाते हैं। तो हम कहते हैं जी रानी खेत आ गई, रानी खेत आ गई, हरी बिट्ठा आ गई हैं, तो मतलब बिट्ठों से हम अंदाज़ा लगाना शुरू कर देते हैं। बाज़ जगह बिट्ठों से अंदाज़ा नहीं होता, वहाँ पे ये पता ज़रूरी होता है कि मालिक ने क्या डाला। मेरा पहला सवाल यही होता है कि आपने क्या डाला था। अच्छा ये जी एक स्प्रे जनाब कीड़े मास वास्ते ते परां ते भी संभाल लेने, पर खोल के ना ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ एक स्प्रे इधर ਨੂੰ एक स्प्रे उधर ਨੂੰ, ਤੇ कीड़े सारे मर मुर ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। लो जी माशाल्लाह जी, ये है कबूतरों का दाना और माशाल्लाह जी इधर तो दाना ही दाना है हर कंपनी का। सस्ते भी हैं महंगे भी हैं, परवाज वालों के लिए, ब्रीडिंग के लिए। अच्छा ये कंपनी दिखाता हूँ, ये सबसे अच्छी कंपनी है, ठीक है। ये ब्रीडर का दाना, मैं आपको दाना दिखाता हूँ। अच्छा इसमें जो सबसे ज़्यादा है वो है मकई, सबसे ज़्यादा, और ये है मटर, सूखे हुए मटर। ये देख रहा हूँ खरगोशों के लिए, मुर्गों के लिए और कबूतरों के लिए, तीनों के लिए ये चीज़ें इस्तेमाल हो सकती हैं। अब ये जो कबूतरों के विटामिन होते हैं ये ज़रूरी नहीं कि हम सिर्फ कबूतरों में दे सकते हो या रेसरों में दे सकते हो, फैंसियों में दे सकते हो, ये तमाम परिंदों में इस्तेमाल हो सकते हैं। छोटे जो परिंदे हैं ऑस्ट्रेलियन तोते, उनमें भी इस्तेमाल हो सकते हैं, और ये इंसानों में नहीं बाकी तमाम परिंदों में हो सकते हैं। अब मुर्गियों के जो विटामिन पाकिस्तान में मिलते हैं वो भी हम कबूतरों में इस्तेमाल कर सकते हैं, बस मिकदार आपने खुद सेट करनी है बस। मैं इंशाल्लाह एक एक विटामिन पर, एक एक कैल्शियम पर, एक एक एंटीबायोटिक पर, एक एक बीमारी पर, एक एक प्रोडक्ट पर मुकम्मल तफसील से बात कर सकता हूँ। तो इंशाल्लाह मैं अपने उस्ताद जी की इजाज़त से तो इस पे विटामिन के ऊपर मैं आपको तफसील से इंशाल्लाह समझाऊंगा कि इनके फ़ायदे, इनके नुकसानात और इनको सही इस्तेमाल करने का तरीका। एक किताब है, ठीक है, हर कंपनी की अपनी अपनी किताब है। इसके ऊपर जो ब्रीडर के दाने या प्रवाजी या दूसरे जो नॉर्मल फैंसी या रेसर है उनके बारे में तफसील से लिखा होता है कि आपने कौन सा दाना लिखना है लेना है। जैसे ये दाना लिखा है, इसके बारे में मुकम्मल तफसील इन्होंने यहाँ पर लिखी हुई है। अब जैसे ये ब्रीडर का फार्मूला हो गया, ठीक है, ब्रीडर के फार्मूले इसमें भी देखें मकई है और काफ़ी मिकदार के अंदर इसके अंदर मकई है। अच्छा जैसे एक ये इनकी किताब है, ये मुकम्मल ग्रिट के बारे में, ठीक है, जो ग्रिट हम देख रहे थे उनके फ़ायदे मुकम्मल के इनमें कौन कौन सी चीज़ है, ताकि हर बंदा यहाँ तकरीबन पढ़ के लेता है, क्योंकि उन्होंने अपनी मर्जी से चीज़ लेनी होती है कि उन्होंने अपने कबूतर को क्या देना है। एक सैंपल ये है, ये मुकम्मल कैल्शियम मिनरल्स और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। अच्छा एक ये आ गया, ये है एनर्जी ऑयल, ठीक है, ये ऑयल है तकरीबन, ये भी नेचुरल चीज़ है। इसके अंदर मकई का तेल हो गया, सोयाबीन का तेल हो गया, और इसमें सोयाबीन का हो गया, सरसों का तेल हो गया, इसमें 4-5 किस्म के ऑयल है, ठीक है। इसका नाम लिखा है एनर्जी ऑयल। ये कबूतरों को फैट देने के लिए, कबूतरों को तर रखने के लिए इस्तेमाल होता है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। अब मैं चलता हूँ, मेरे काम का टाइम हो गया। मैं तो वैसे ही कोई यहाँ कुछ चीज़ें लेने आया था, तो मैंने देखा, मैंने कहा चलो एक छोटी सी वीडियो बना लेता हूँ।